हेलो दोस्तों, ये है लाइटनिंग अरेस्टर और इसे किस तरह से असेंबल किया जाता है और इसे हम कैसे यूज़ करते हैं। केमिकल अर्थिंग क्या होता है, अर्थिंग का जो इलेक्ट्रोड होता है ये रड कैसे यूज़ करते हैं और जो केमिकल अर्थिंग में किस टाइप के पाउडर यूज़ किए जाते हैं, इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों हमें पता है कि अर्थिंग जो होता है वो हम ह्यूमन बॉडी की सेफ्टी के लिए, इक्विपमेंट की सेफ्टी के लिए और इसके साथ में रेजिडेंशियल एरिया, कॉमर्शियल एरिया और इंडस्ट्रियल एरिया सभी जगह हम इसका अर्थिंग का यूज़ करते हैं। तो आज की इस वीडियो हम जानेंगे प्रॉपर तरीके से अर्थिंग कैसे किया जाता है, क्या क्या इक्विपमेंट लगता है और किस तरह से इसे असेंबल किया जाता है। तो दोस्तों मैंने पहले भी वीडियो में आपको लाइटनिंग अरेस्टर के बारे में बताया है, लेकिन ये बिल्कुल अलग वीडियो है। ये आपके घरों में किस तरह से आप लाइटनिंग का जो लाइटनिंग होती है, बिजली होती है, उससे बचने के लिए किस तरह से इसका यूज़ करेंगे, इसके बारे में बात करें। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो है लाइटनिंग अरेस्टर है और इसे किस तरह से असेंबल किया जाता है। एक्चुअली में ये लाइटनिंग अरेस्टर नहीं है, इसे टोटल असेंबल करने के बाद ये लाइटनिंग अरेस्टर बनता है। तो यहाँ पे देखिए ये इसका स्पाइक्स है और इस तरह से इसे हमें असेंबल करना पड़ता है। तो ये आपको जो गोल सा कॉपर का दिख रहा है जिसमें बहुत सारे होल है, तो इसमें सारे स्पाइक्स जो हमारे किल है वो लग जाएंगे। यहाँ पे 5 स्पाइक है और देखिए यहाँ पे इसके साथ में दिया हुआ है हमारे पास स्ट्रिप है जो कि कॉपर का है, लगभग 1 इंच का है ये। और इसे भी इसके साथ में असेंबल करके हमें कनेक्ट करना पड़ता है। कैसे होता है ये हम एक के बाद एक बताएंगे। क्या क्या इक्विपमेंट मतलब क्या क्या आपको सामग्री मतलब लगेंगी उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये जो है ये हमारा जैसे पीवीसी टेप होता है, बिल्कुल इसी तरह से ये इंसुलेशन टेप का काम करता है, जो कि ये जो स्ट्रिप है इसके साथ हम इसे कनेक्ट करते हैं, इसे लगाते हैं। कैसे लगाते हैं वो आगे दिखाएंगे। इसके साथ में ये है हमारा इंसुलेटर, जो कि ये जो हमारा लाइटनिंग अरेस्टर के साथ असेंबल होता है और ये स्ट्रिप जो है इसके साथ में असेंबल हो जाता है। तो और इसके साथ में हमें क्या क्या चीज़ें की ज़रूरत पड़ती है वो भी आगे हम बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे है सारा सामान लाइटनिंग अरेस्टर का और इसे हमें असेंबल करना पड़ेगा। तो चलिए इसे असेंबल करते हैं। ये रड आपको दिख रहा है ये लगभग 1 मीटर का है। तो यहाँ पे जितने उपकरण है, अगर जो स्ट्रिप है उसे हम छोड़ देते हैं तो इसका लगभग जो वेट होता है 1.3 मतलब या फिर 1.5 kg के आसपास का इसका वज़न हो जाता है। तो देखिए यहाँ जो आपको गोल सा दिख रहा है उसमें हम यहाँ पे जो उसके छोटे छोटे डंडी है जिसे स्पाइक्स कहते हैं उसे हम यहाँ पे लगाएंगे, जहाँ पे स्लोट बना हुआ रहता है इसमें। तो इसे हम 1 बाय 1 करके लगा देंगे। तो यहाँ पे 5 है तो पाँचों को हमें इसमें लगाना पड़ेगा। तो चलिए इसे हम लगाते हैं फटाफट। तो देखिए ये 4 लग गया और ये टॉप में हमारा 5वां जो है स्पाइक वो हम यहाँ पे लगा देते हैं। अब इसके बाद देखिए हमारा जो नीचे में ये जो रड था 1 मीटर का जो लगभग है उसे हमें यहाँ पे लगाना पड़ेगा, जिसमें स्लॉट बने हुए हैं। और इस तरह से हमारा जो लाइटनिंग अरेस्टर है वो बिल्कुल आसानी से रेडी हो जाता है। तो और इसका जो बेस है उसे हमें लगाना पड़ेगा। ये जो हमारा बेस है इसे यहाँ पे इस तरह से लगाना पड़ता है और जो ये बेस है वो हमारा लग जाता है और जो इंसुलेटर है उसमें वहाँ पे नट बोल्ट की सहायता से उसे हमें लगाना पड़ता है। तो ये जो हमारा कॉपर का जो लाइटनिंग अरेस्टर है वो इसका जो लेंथ है वो 915 mm के आसपास इसका लेंथ आता है और इसका जो व्यास होता है मतलब जो डाया होता है वो 9.2 mm के आसपास आता है। और वज़न मैंने आपको बता दिया है 1.3 या फिर 1.5 kg के आसपास इसका वज़न आ जाता है। तो यहाँ पे जो नट बोल्ट है 4 होल दिख रहा है, तो 2 में हमारा नट बोल्ट लग जाता है और 2 में जो होता है ये स्ट्रिप लगा के हम इस तरह से लगा देते हैं। तो यहाँ पे एक देखिए पाइप आपको दिख रहा है जो कि जीआई पाइप है और इसी की साथ में हमने असेंबल कर दिया है लाइटनिंग अरेस्टर को, जो कि कुछ इस तरह से असेंबल होता है। देखिए मैंने आपको थोड़ा देर पहले दिखाया कि किस तरह से लाइटनिंग अरेस्टर को असेंबल करते हैं और इस तरह से आप फिट करके ये कंप्लीट हमारा रेडी हो गया है। और इसे हमें कंक्रीट करके जो बिल्डिंग के टॉप में एरिया में हमें कहीं पे लगाना पड़ेगा और उसी के साथ में हमारा जो अर्थिंग का काम है वो आगे की ओर बढ़ेगा और जो अर्थिंग करना है वो हम इसमें लगातार कर सकते हैं। इसके साथ देखिए यहाँ पे एक क्लिप आपको इस तरह का मिल जाएगा, जहाँ पे जो हमारा कॉपर का जो स्ट्रिप है उससे हमें फिट करना पड़ता है। तो उसके लिए इस तरह से क्लिप लेना पड़ता है और ये जो हमारा पीवीसी का क्लिप होता है और जो पीवीसी पाइप है वो हमारा जो स्ट्रिप रहेगा उसमें लगेगा। तो उसी के साथ में उस पाइप को होल्ड करने के लिए इस तरह का हमें क्लिप लगाना पड़ेगा, जो कि आप
वो दिखा देते हैं इस तरह से, और कौन से पाइप में लगेगा वो भी दिखा देते हैं। तो ये हमारा पीवीसी का पाइप है। तो इस तरह से जो हमारा वॉल में जहाँ भी हमारा स्ट्रिप जाएगा उसे हम इस तरह से लगा देंगे। तो ये भी लगभग हमारा 3 मीटर के आसपास का ये पाइप है एक, और जो जीआई पाइप भी आप देख रहे हैं वो भी है। तो इसी में इस पाइप के माध्यम से होता हुआ हमारा जो कॉपर स्ट्रिप है यहाँ से क्रॉस करता है और इसमें क्लिप लगाते हैं। तो देखिए इस तरह से इसमें कंक्रीट करके सबसे पहले जीआई पाइप को हमें खड़ा कर देना पड़ता है। अब हम बात करेंगे कि हमें जो इलेक्ट्रोड लगाना है, अर्थिंग इलेक्ट्रोड, वो कैसे लगाते हैं। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रोड हमें लगाना है उसके लिए इस तरह से गड्ढा खोदना पड़ता है, और ये जो गड्ढा है इसका जो डेप्थ होगा वो होगा हमारा 10 फीट का, मतलब 3 मीटर का गड्ढा होता है, लेकिन थोड़ा सा हमें बढ़ा के खोदना पड़ता है। तो 3 मीटर का से थोड़ा सा ज़्यादा हमें गड्ढा खोदना पड़ेगा। और जो हमारा इलेक्ट्रोड होगा, अर्थिंग का इलेक्ट्रोड होगा, वो हमारा होगा जीआई या कॉपर का। मार्केट में आपको जीआई और कॉपर दोनों के मिल जाएंगे। और जो इसका जो गड्ढा का जो चौड़ाई है, मैंने लंबाई तो बता दिया, जो कि हो जाएगा 3 मीटर के आसपास 10 फीट, और उसका जो चौड़ाई है वो हमारा 1.5 फीट, मतलब 1.5 फीट के आसपास का गड्ढा रहता है। और देखिए इस तरह के कुछ टूल्स इनका होता है जो जुगाड़ तरीके से बनाया जाता है, और इस तरह से हमें मिट्टी को निकालना पड़ता है। तो इस तरह से ये शावल से खोदते हैं, फिर इस तरह का जो टूल्स है उससे मिट्टी को निकाला जाता है, और 10 फीट का गड्ढा यहाँ पर खोद दिया जाता है इस टूल्स की सहायता से। थोड़ा इसमें पानी भी डाला जाता है ताकि जो मिट्टी है वो थोड़ा सा नर्म हो जाए और निकालना आसान हो जाए। देखिए इस तरह से गड्ढा किया जाता है, और इसमें हमें लगाना होगा क्या चीज़, हमारा जो अर्थिंग का इलेक्ट्रोड है वो लगाना पड़ेगा। तो देखिए ये हमारा अर्थिंग का इलेक्ट्रोड है, जो कि ये 10 फीट का, मतलब 3 मीटर के आसपास का, और इसका डाया आपको 40 mm का, 50 mm का मिल जाता है मार्केट में। तो जो भी आपको सूटेबल है वो लगा सकते हैं। ये जो हमारा है 1 मीटर का भी आता है, तो 1 मीटर का भी आता है, 3 मीटर का भी आता है, अलग अलग साइज के अलग अलग कंपनी बनाते हैं। और यहाँ पे देखिए ये 2 होल है, यहाँ नट बोल्ट की सहायता से हमारा जो स्ट्रिप रहेगा वो यहाँ पे कनेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे जो इसका प्लास्टिक कवर लगा हुआ है इसे हम पहले निकाल लेते हैं, उसके बाद आगे इसे हम यूज़ करेंगे। तो ये जो अर्थिंग का इलेक्ट्रोड है ये मार्केट में 2 से 2,500 के रेंज में आपको मिल जाता है। और इसके साथ में हमारा जो केमिकल यूज़ होगा, अर्थिंग का जो केमिकल जो पाउडर यूज़ होगा, वो उसके बारे में भी बात करेंगे कि वो कौन सा यूज़ होगा और कैसे यूज़ होगा। तो देखिए यहाँ पे हमने जो अर्थ का इलेक्ट्रोड है उसे हमने लगा दिया है। देखिए ज़मीन में पूरी तरह अंदर चला गया है, मतलब ये टोटल 3 मीटर का जो कि 10 फीट का है ये कंप्लीट यहाँ पे लग गया है। कुछ इस तरह से हमने गड्ढा खोदा था जिसमें यहाँ पे लग गया है। अब यहाँ पे हम यूज़ करेंगे जो हमारा केमिकल अर्थिंग का जो के लिए जो हमारा अर्थिंग का पाउडर आता है उसे यूज़ करेंगे। तो ये पाउडर आपको 2 तरह का मार्केट में मिल जाएंगे। एक होता है कार्बन बेस के मटेरियल का जो इस तरह का होता है, और दूसरा होता है बेंटोनाइट पाउडर। तो बेंटोनाइट पाउडर जो होता है वो जहाँ पे सूखा एरिया होता है, जहाँ पे पथरीली एरिया होता है वहाँ पे यूज़ किया जाता है। और नॉर्मल ज़मीन के लिए इस तरह का पाउडर जो होता है, जिसे कार्बन युक्त केमिकल पाउडर बोल सकते हैं, जो कि नॉर्मल मिट्टी में यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे इस तरह का डालने के बाद हमें इसमें पानी डालना पड़ता है ताकि ये जो नमी है इसे बरकरार रख सके, और जो हमारा जो रेजिस्टेंस है उसके लिए ये अच्छी तरह से यहाँ पे काम कर सके, और इसके साथ जो मिट्टी का प्रतिरोध है उसे वो कम कर सके। तो इसके लिए हम यहाँ पे इस तरह का केमिकल पाउडर यूज़ करते हैं। तो इसमें ज़्यादा मेंटेनेंस की भी ज़रूरत नहीं होती है, और सभी मौसम में काफ़ी अच्छा जो अर्थ का रेजिस्टेंस होता है वो प्रोवाइड करता है। तो इस तरह से हम यहाँ पे अर्थिंग कर लेंगे, और इसी में जो यहाँ पे होल है अर्थिंग का ऊपर में, वहाँ पे हमें जो स्ट्रिप है उसे लगा देना पड़ता है, जो कि कॉपर का स्ट्रिप होता है, जो मैंने अभी पहले दिखाया है। तो कॉपर का स्ट्रिप किस तरह से लगाया जाता है इसके बारे में अब हम बात करेंगे। अर्थिंग हमारा इस तरह से पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है, पानी और मिट्टी थोड़ा सा डाल दिए हैं इसमें यहाँ पे, और ये हमारा अर्थिंग रेडी हो चुका है, और इसके साथ में हमें स्ट्रिप को कनेक्ट कर देना है। तो ये हमारा हो गया अर्थिंग का, जो कि हमारा कार्बन बेस का जो पाउडर है वो यहाँ पे यूज़ हो गया है, और दूसरा जो होता है बेंटोनाइट वो मैंने आपको बता दिया। तो ये हमारा रेडी हो गया है। अब देखिए यहाँ पे ये हमारा जो पहले से लाइटनिंग अरेस्टर लगा हुआ है तो उसे किस तरह से लगाया गया है। तो यहाँ पे आपको जूम करने पे देखिए मिल जाता है, यहाँ पे जो स्ट्रिप है उसे इस तरह से यहाँ पे नट बोल्ट की सहायता से फिट कर दिया गया है, और जीआई पाइप की सहायता से अंदर से इसे लाया गया है, और यहाँ पे ला के ये हमारा बिल्डिंग की नीचे की ओर जहाँ पे हमारा
अर्थिंग किया गया है वहाँ पे नीचे इस तरह से हमें बिछाना पड़ता है। नीचे लगा दिया है, गिरा दिए हैं ताकि वहाँ तक ज़मीन तक ये चला गया है और इसे ही हमें फिटिंग करना पड़ेगा। अब क्या करना पड़ेगा, जो मैंने आपको पीवीसी का पाइप दिखाया था उसमें सबसे पहले हमें ये जो कॉपर का स्ट्रिप है उसे डालना पड़ेगा 1 बाय 1 करके और इसे पहले फिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे है, दूसरा जगह पे दिखा रहे हैं, यहाँ पे जहाँ पे हमें हमारा काम चल रहा है वहाँ पे टोटल 5-6 हमारा जो लाइटनिंग अरेस्टर लगाया गया है। तो यहाँ पे देखिए इस जगह में मैं आगे का काम जो आपको दिखा रहा हूँ। तो ऊपर से जो हमारा ये कॉपर का जो स्ट्रिप है उसे दे दिया गया है इंसुलेटर लगा के, और यहाँ पे हमारा देखिए एक जो पहले से जो अर्थ इलेक्ट्रोड है वो यहाँ पे लगाया हुआ है और इसका यहाँ पे जो होल है वो भी आपको दिख रहा है जहाँ से कनेक्ट करना है। तो अब हम इसे कनेक्ट करेंगे इसमें। देखिए तो यहाँ पे जो हमें पाइप हमने लगाया उसे इस तरह से क्लिप लगा दिया है, जो मैंने क्लिप आपको दिखाया था वो वाला क्लिप यहाँ पे हमने लगा दिया है। और ये थोड़ा सा लंबा हो गया है हमारा स्ट्रिप, तो इसे हम जो हमारा 100 ब्लेड होता है उससे हम काट लेते हैं। तो इस तरह से काटने के बाद ये काफ़ी आसानी से कट जाता है और इसे तोड़ के यहाँ पे जो हमारा अर्थिंग इलेक्ट्रोड है वहाँ पे हमें इसे लगाना है। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इसमें हमें होल करना पड़ेगा। तो होल के लिए आप ड्रिल मशीन भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो कुछ जुगाड़ लगा के जो चीज़ल होता है या छेनी और हथौड़ा जो हैमर होता है उसकी सहायता से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो पाइप है पीवीसी पाइप उसे हमें पूरा कंप्लीट बिल्डिंग के टॉप से लेके नीचे पूरे ज़मीन तक लाना पड़ता है कुछ इस तरह से। और यहाँ पे देखिए कि एल्बो का भी यूज़ किया गया है, जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़े एल्बो का वहाँ पे। अब यहाँ पे इसे हम होल कर रहे हैं। होल करने के बाद इसे हम कनेक्ट कर देंगे, हमारा जो अर्थ का इलेक्ट्रोड है वहाँ पे कनेक्ट कर देंगे और हमारा जो अर्थिंग है पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से जो हमारा अर्थिंग होता है प्रॉपर तरीके से किया जाता है। लाइटनिंग अरेस्टर लगा के, स्ट्रिप लगा के इस तरह से अर्थिंग कर दिया जाता है और इसे फिर हम सीमेंट और ईटा से थोड़ा सा एरिया को घेर सकते हैं, और कभी जब नमी की ज़रूरत पड़ेगी तो यहाँ पे हम पानी डाल सकते हैं, एक फ़नल बना सकते हैं इस तरह से। और इस तरह से हमारा जो अर्थिंग का काम है पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है। और अर्थ रेजिस्टेंस को इसे हम चेक कर सकते हैं, जो हमारा अर्थ रेजिस्टेंस के लिए जो हमारा टेस्टर आता है उसको टेस्ट करने के लिए पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ कि अर्थ का रेजिस्टेंस को किस तरह से चेक किया जाता है, जो कि मेरे चैनल में वीडियो है, आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों मेरे वीडियो कैसा लगता है बताइएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।